व्हाट्सअप गाइस, के सब लोग वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं राजस्थानी स्नैक्स की। मैं राजस्थान गया था, आपने देखा मेरे फनी क्रेजी व्लॉग्स। तो वहाँ से मैंने कुछ लाया भी है जो बहुत स्पेशल होने वाला है। तो मैं आपको फर्स्ट स्टार्ट करता हूँ, खोलते हैं खजाना। तो गाइस ये खजाना है, रुक जा मुझे सब हाथ में लेने दो, बहुत सारा सामान है गाइस। अरे अबे आधी खाई हुई स्नैकर नॉट स्पॉन्सर। हाँ गाइस, को जो भी चीजें नॉट स्पॉन्सर है दिखी नहीं रही तो नहीं दिखती मुझे बड़े मुझे। तो गाइस ये सब चीजें हैं जो मैं राजस्थान से लाया हूँ। अभी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। मेरे वहाँ पे भी मिलता है, मैंने खाया हुआ है। चलो स्टार्ट करते ये हैं। सबसे खट्टी है। हाँ चलो, सबसे पहले हम क्या खोले, पकड़ पूरे से सामने निकला था बच्चों। चलो भाई सबसे पहले करेंगे हम लोग आम पापड़, चिराना आम पापड़, कुछ ऐसा नाम लिखा है यहाँ पर, मसाला आम पापड़। उल्टा दिख रहा है सब कुछ। तो गाइस नॉट स्पॉन्सर, कोई भी चीज स्पॉन्सर नहीं है। चलो गाइस खोल के देखते हैं। नकली क्रैक, नकली क्लेयर। अगर पूरी स्क्विशी हो चुकी है। इसको तो नहीं खोलेंगे, इसको तो ऊपर में खोलेंगे। क्या नहीं फुल खा लेते हैं क्या? खोल के मत कर, मत खोलना, खोल के खा तो लेते हैं। गाइस ये बहुत स्ट्रॉन्ग पैकेजिंग है। पता है खुला ही तो नहीं। गाइस जब तक ये अनबॉक्सिंग कर रहे हैं भैया, अरे भाई खुल गया तू बड़ा। तब तक ये हमारे पापा है जो अभी फेस नहीं दिखा अपना। अरे यार क्या है यार, बस। सो गाइस अभी हम लोग ने अनबॉक्सिंग कर चुकी है। चलो गाइस फाड़ते हैं। अनबॉक्सिंग चलो गाइस फाड़ दिया इसको। अनबॉक्सिंग की। खाया हुआ ये खट्टा खट्टा होता है, लास्ट में से मीठा मीठा होता है। फाड़ने दो गाइस। सारी ताकत निकल टुकड़े टुकड़े में आती है। गाइस ये देखो, ये है आम पापड़। इतना मोटा नहीं आता है, टुकड़े में आती है। टुकड़े में आता है, पर मैंने बड़ा वाला लिया ना, इसलिए देखो गाइस ये अंदर से कुछ ऐसा दिखता है। तो गाइस खा के देखते हैं। ले तू ले। अबे वाह क्या कर दिया। सब लोग साथ में खाएंगे और बताएंगे। क्रेजी से ओ पकड़ भी लिया। ले रुद्र ले। मैं बड़ा बड़े तेरी बड़े वाली ले, ये रहा तेरा। तो गाइस और- अभी मैं खाने वाला हूँ आम पापड़। अबे रुक, सब लोग ऐसे ही है। खा लिया। अबे मैं चीज चाट लिया इसने। अभी हम लोग खाएंगे। ये रहा हमारे साथ आम पापड़, और खा जा। 3, 2, 1 गो। मेरी जगह ही नहीं है। आपको ट्राई करना है, ले लो। थोड़ी जगह बनो रे। ये ना एकदम, अबे मेरा ब्लॉग है। ये देखो गाइस पापा भी ट्राई कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा। तो गाइस देखो आप, पापा का न्यू टैटू जो पापा ने करवाया है, न्यू टैटू एकदम मस्त फ्रेश लुकिंग। पापा कैसा था? बहुत मजा है। ठीक है। तो गाइस अभी मैं खा रहा हूँ। अरे भाई रुक जा, मुझे व्लॉग भी बोलाना है। अरे रुक, तू बैठ जा। हम लोग ने इसको खाया, ये मस्त था। 7 out of 10। हाँ 7 out of 10। तू कितना देगा? मैं दूंगा नहीं 8 out of 10। 8 out of 10 मैं दूंगा 9 out of 10। तू क्या क्या मतलब 10 में से कितने नंबर देगा? 10 में से 9। हाँ देगा। मेरा मैं 10 में से 10 लूंगा। मैं 9 क्योंकि दूंगा। गाइस ये ना आम एकदम, जब हम लोग पूरा फिनिश कर देते हैं ना, ताई मीठा मीठा टेस्ट आता है। आम जैसा टेस्ट आता है, तब मीठा ऐसे- मीठा। ऐसे भी- मैंने जब खाते ना ऐसे हो। ऐसे फाड़ भी दिया इसने। ना थोड़ा कुरकुरा कुरकुरे। ऐसा, जैसे आम जैसा मसाला ऐसा मस्त लग रहा था। भाई बाद में खाइयो। तो गाइस अपना दूसरा आइटम स्टार्ट करते हैं। अंडा डाल उसको, वो बेड पे गिर रहा है। अरे भाई डाल दे। तो गाइस अभी- अरे इस पिल्लो को हटाना। हट। तो गाइस अभी हम लोग अभी कौन सा खाया? ये पकड़ बम्बे को 80 90 पूरे 100 में निकला धागा, चोर निकल के भागा। सो अभी बारी है खतरनाक चीज की।
उल्टी पकड़ी है। ये बॉम बॉम चॉकलेट नाम की है। ये ये- बहुत खट्टी होती है। ये है कैंडी स्कोर पर बाद में लेमन मीठी फ्लेवर। होती मैंने गाइस लेमन तो guys, क्यों guys- मैं मर दूं? मैं बोल रहा हूँ भाई, तो क्यों बोलता है तू? और गाइस ये बाद में हो जाती है एकदम। हेलो गाइस, मेरे भाई को दूसरा मारा। भी लाइक तो गाइस अभी हम लोग फाड़ते हैं। सब कैसे खाएंगे? अबे सब कैसे खाएंगे? ये क्या तोड़ना पड़ेगा। अबे क्या बोलते हैं, ये बाद में ना मीठी हो जाती है ना? हाँ बाद में मीठी होती है। मैं बहुत खाई है, कोका कोला फ्लेवर भी खाई है। मैंने भी खाई हुई है। भाई पहले तो ऐसा लगता है अभी बार पर तोड़े कैसे? यार मैं ऐसे तोड़ता हूँ। हाँ हाथ से टूटेगा। आइडिया टूटेगा ही नहीं, उससे टूटेगा। ए चाकूला चाकूला। So guys, हमारे घर में चाकू पधारेगा। ए चाकूला। चाकू नहीं, वो कूटने वाला, लहसुन कूटने वाला। नहीं चाकूला जरूर। भैया मेरे पास एक बेस्ट आइडिया है। अरे भाई चाकू लाना तू अपना नहीं लिया। हाँ, अबे बेटा, मेरे हाँ। ये दिख रहा है कांच का, इसको बंद कर देंगे फिर ये टूट जाएगा। पागल कचरा होगा वहाँ पर। जरूर लाना यार। या कोई प्लेट लाओ, उसके अंदर ठाड़ करके फोड़ देंगे। चलो गाइस क्या चीज हम लोग आज कर देंगे। अबे हाँ ठीक है। अबे इससे वो अपने नाक के बाल साफ करते हैं। या लेके आ। अच्छा वरना तो मैं गाइस हमारे पास आ चुका है चाकू। मम्मी का हथियार चाकू। टूटने वाली है नहीं। भाई बेड पे क्यों रख रहा है? आई डोंट केयर। इदो नियो तो सास सास या समय नहीं होगा। चलो गाइस ड्रिल मशीन की तरफ चार में टुकड़े करने भाई, तू बोला। गाइस हम लोग ने तोड़ दिया है उसको। कुछ भी करते हैं। भी खाएंगे। ये ले, ये तुम दोनों खाओ। और रुद्र अखरोट लेके आ गया है, अंदर से पता नहीं जेली टाइप कुछ है। चलो 3 2 1 गो। क्या मेला था? नाटक है। नो रिएक्शन, नो रिएक्शन। भाई मेरा तेरा मेरा क्या होता है? मैं खा भी गया इनको। अभी डरेगा, अभी मीठा होगा। ये ऐसा है, पहले में तीखा होता है खतरनाक, और फिर मीठा हो जा रहा है। अभी देखो ये पिघली हुई चॉकलेट। अब ये आ गई तो अभी थोड़ी सी लाना पड़ेगा। हट, ये कोई नहीं डरेगा, ये मैं बताऊंगा बस। ए उधर जा। ए हट, मैं आम पापड़ खा लूं। तो गाइस अभी हम लोग ने कर दिया है जो भी है, अकड़ वकड़ में वो, और उसमें से इमली वाली चॉकलेट निकली है। ये है गाइस इमली वाली चॉकलेट। ये तो ट्राई वाला है। गाइस इसको कोई भी ट्राई नहीं करेगा, मैं करूंगा। मेरे को तो दे भाई। ले चल तू ये पूरी खा ले। बता अभी तू। तो गाइस अभी रुद्र खाने वाला है। खा गया जी। कैसी है? मीठी? अब ये जेली मैं खाऊंगा। हाँ चलो गाइस मीठी है। चलो बस हो गया, बहुत देख लिया रिएक्शन वीडियो सब। चलो ठीक हो अभी गया। रुक गाइस, रूट जा ये बॉय। अभी ये है जलिए। ये पैर पे थूक दिया। अभी ये खाएगा अब है। खाइए गाइस मैंने नकली ग्लेयर। तो ये पूरी खा जा, मैं ये खाऊंगा पूरी। तो गाइस आपको जेली वाली स्ट्रॉबेरी वाली इसको तो पता ही होगा टेस्ट। बाहर क्यों निकाल रहे? की उगले गूगल उगल क्या होता है? गूगल अरे चाट रहे हो पैकेट को। अंदर थी। लगी है। तो गाइस मैं खाने वाला हूँ सस्ती ग्लेयर नकली वाली। इक्लेयर होती है पर इसमें ग्लेयर चोको सॉफ्ट लिखा हुआ है। इक्लेयर्स। और पता है बनाया किसने? बताइए। चोको सॉफ्ट, नहीं। चोको सॉफ्ट। 2 चिंटू दिखा दिखा। मैं दिखा दूँ, मैं दिखा।
तो गाइस ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये इक्लेयर है ना, चिंटू ने बनाई है। ये देखो ये यहाँ पर लिखा है ना, तू स्नैकर खा लेना, वो चिंटू लिखा होगा। सो गाइस अभी हम लोग ये स्नैकर, ये हम लोग गाइस, ओ भाई टुकड़े टुकड़े हो गए सो अपना। गाइस अभी खा हम रहा था लोग वो, ये नहीं खाएंगे। अबे फाड़ दिया, खा रहा था ये। चल ले खा ले। So guys, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच। अरे यो व्हाट्स